हे गाइस, तो वेलकम टू अ न्यू वीडियो। ये बाल काट लिए, बस उस पर थोड़ा सा नोटिस मत करना। बाकी फिर से आ चुके हैं छत पे क्योंकि हमें करना है माइक का रिव्यू। पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था कि मैंने खरीदा है DJI माइक मिनी पूरा सेट, तो इसमें करने वाले हैं अपन DJI माइक मिनी का रिव्यू। और आज हवाएं नहीं है, और जिस दिन में हवाएं चल रही थी उस दिन का वीडियो जो है वो मैं ऐड कर दूंगा, तो वो थोड़ा सा देख लेना, कंपैरिजन के लिए इजी हो जाएगा। बाकी यहाँ पे कनेक्ट है मेरा DJI माइक मिनी विथ द एक्शन कैमरा। पीछे पेड़ जो है बहुत ज़ोर से हिल रहे हैं, और पूरा आसमान भी बादल से ढका हुआ है क्योंकि बारिश आने वाला है। तो आई होप आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगी कि आपको कैसा साउंड मिलने वाला है। और यहाँ पे मेरा फ़ोन, ठीक है, इस पे भी अलग से कनेक्ट करेंगे, तो दो माइक कनेक्ट करके देखेंगे कि किस में ज़्यादा डिफरेंस आता है। आप बताना, क्योंकि अपने एक्शन कैमरा में क्या है, इनबिल्ट ट्रांसमीटर आता है, तो इसके साथ ये माइक डायरेक्टली कनेक्ट हो जाता है, लेकिन फ़ोन में ऐसा कुछ नहीं आता। तो अगर आपको फ़ोन में कनेक्ट करना पड़ेगा तो ब्लूटूथ से कनेक्ट करोगे, जो कि मैंने सुना है बहुत वाहियात होता है। तो इस पर अपन मतलब जो रिसीवर आता है वो कनेक्ट करके देखेंगे कि साउंड क्वालिटी कितना डिफरेंस हो सकता है। ठीक है, तो चलो माइक मिनी को खोलते हैं और फ़ोन में लगाते हैं, देखते हैं कैसा डिफरेंस आता है ऑडियो में। तो ये रहा मेरा फ़ोन, ठीक है, और ये रहा बाकी का सेट, जिस पे आपने को मिलता है एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर, जो कि दोनों आपस में पेयर्ड है। ठीक है, इसको रखते हैं साइड में और फ़ोन पे लगाते हैं अपना ट्रांसमीटर। तो यहाँ पे एक हेलो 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 हेलो, तो यहाँ से कनेक्टेड हो चुका है। तो अभी नॉइज़ कैंसिलेशन बेसिक में रखेंगे और चैनल ऑडियो चैनल्स को रखेंगे स्टीरियो पे। ठीक है, तो देखते हैं पहले स्टॉक कैमरा भी इस्तेमाल करके, पता नहीं कैसा आएगा कि नहीं। ओके गाइस, तो दोनों डिवाइस कनेक्टेड है। एक्सटेंड कर देते हैं आर्म को और चीज़ों को क्लियर रखने के लिए। ठीक है, अपन क्या करेंगे, इस फ़ोन को रखेंगे दूर, बहुत दूर रखने वाले हैं फ़िलहाल के लिए। देखो यार, अभी दूर रखते हैं क्योंकि आई बिलीव अगर दूर रखेंगे तो मेरा वॉइस ये पकड़ेगा नहीं। ठीक है, क्योंकि मुझे डाउट हो रहा है कि फ़ोन के इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। मतलब मुझे जितना पता है कि पकड़ता नहीं है, शायद अपडेट के बाद ठीक कर दिया होगा, क्योंकि जो मैंने सेटअप किया है ना अभी। ओके, दिखा देता हूँ फ़ोन कहाँ पे रखा है। फ़ोन रखा है यहाँ पे मेरा, जो यहाँ पे एक छोटा सा सोलर बनाया हुआ मैंने, तो इसके ऊपर रखा है। ठीक है, फ़ोन को रख के जाते हैं यहाँ से और देखते हैं साउंड कैसा आता है, क्योंकि मुझे जितना लगता था कि स्टॉक कैमरा में रिकॉर्ड नहीं होगा, अगर रिकॉर्ड हो रहा है तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन जो एक जो DJI मीमो ऐप है, मीमो उसका परमिशन जो लिया अभी, उसके बाद शायद रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया है, मतलब वॉइस आ रहा है वहाँ पे। तो अगर अभी उसका वॉइस आ रहा होगा तो मतलब कैमरा में अगर अभी उसका वॉइस आ रहा होगा तो समझ लो ना, स्टॉक कैमरा में भी उस ऐप के ज़रिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। अभी किसका साउंड ज़्यादा बेटर आ रहा है, इसी वजह से मैंने ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट किया। ठीक है, चलो देखते हैं किसका रिकॉर्डिंग ज़्यादा अच्छा आ रहा है। तो गाइस सरप्राइजिंगली मतलब दोनों में रिकॉर्डिंग अच्छे तरह से हो रहा है, बहुत ही। और दोनों ट्रांसमीटर क्या कि एक ही सेट के अंदर के वाले चीज़ है, मतलब एक ही सेट में आता है। पर ये दोनों अलग से रिकॉर्ड कर रहे हैं, मतलब दो डिवाइस, एक सेट खरीदने में दो डिवाइस इस्तेमाल कर जा सकता है आराम से। ठीक है, मुझे लगता है तीसरा माइक भी अगर खरीदोगे तो अलग से इस्तेमाल कर पाओगे, कोई दिक्कत ही बात नहीं। बाकी अभी इस सेट में क्या क्या आता है आपको थोड़ा सा दिखा दे, क्योंकि मैंने अनबॉक्सिंग जो किया था उसमें कुछ भी ठीक से दिखाया नहीं गया था। ठीक है, और अभी क्या क्या आ रहा है सेट में वो आपको दिखा देते हैं। तो आई होप आपको माइक कंपैरिजन मिल गया होगा कि आप अगर एक्शन कैमरा में इस्तेमाल कर रहे हो तो कैसा आएगा, और अगर आप फ़ोन में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो कैसा आएगा। ठीक है, और ये जो था एक विदाउट रिसीवर था और एक रिसीवर के साथ। ठीक है, तो दिस इज़ अ कंपैरिजन। और अभी सेट में क्या क्या आता है आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं, चलो।
तो ये जो रिकॉर्डिंग हो रहा है ये DJI Action 4 के अपने इंटरनल माइक से हो रही है। तो कुछ ऐसा आता है बॉक्स। और हाँ, मैंने इसे खरीदा था नया अमेज़ॉन से, ठीक है। तो चलो अनबॉक्स करते हैं। और मैंने इसको फिर से पैक किया है आप लोगों के लिए, दिखाने के लिए कैसा आता है। इसके अंदर मिलता है एक पाउच जो आप देख चुके हैं, बाकी मिलता है और यहाँ पे DJI के स्टिकर्स और यूज़र मैनुअल, और इसके अंदर कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये है डेड कैट्स, और इसमें 2 मैंने माइक पे लगा लिए हैं और 2 यहाँ पे है एक्स्ट्रा। और यहाँ पे एक अंदर की तरफ जिपर दिया कंपार्टमेंट है जिसके अंदर आप कुछ भी रख सकते हो। मैंने रखा है एक एक्स्ट्रा माइक जो कभी इमरजेंसी में मेरे काम आएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक वाइप है, ठीक है। बस यही रखा हुआ है मैंने एक्स्ट्रा, क्योंकि मैं इस पाउच को अभी अपना जो एक्शन कैमरा है वो कैरी करने के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि इसकी वजह से लेंस पे कोई खरोच नहीं आते। इसीलिए आते हैं मेन माइक की तरफ। यहाँ पे माइक का जो पूरा बिल्ड है वो प्लास्टिक में है, बस यही जो हिंज है जितना मुझे पता है ये मेटल का है। तो इसे ओपन करते हैं ऐसे, ठीक है। यहाँ पे डेड कैट लगा हुआ है। हर एक ट्रांसमीटर का वेट जो है वो 10 ग्राम का है, ठीक है। और ये चार्जिंग केस मैंने ख़रीदने के बाद अभी भी चार्ज नहीं करवाया है, ठीक है। और ये सिंगल ट्रांसमीटर जो है वो बैकअप देता है 8 से 9 घंटे का, ठीक है। मतलब बहुत ज़्यादा बैकअप है इसका। ये चार्जिंग केस में आप इन तीनों चीज़ों को 1 से 2 बार आराम से चार्ज कर सकते हो। बहुत सारा बैकअप आपको मिलने वाला है। अभी आप एक चीज़ नोटिस करोगे, इसमें ब्लू लाइट जल रहा है और इस पे जल रहा है ग्रीन लाइट, बिकॉज ये जो माइक है मैंने अपने Action 4 से कनेक्ट किया है, इसीलिए इसका कलर अलग है। और इसका कनेक्शन है इस ट्रांसमीटर के साथ, इसीलिए इसका कनेक्शन का जो कलर है वो अलग है, ठीक है। तो ये था बॉक्स कंटेंट। और इस पैकेज में क्या है ये मैंने अभी तक ओपन नहीं किया था। इसमें है एक कैमरा कनेक्टर माइक के लिए और एक बढ़िया क्वालिटी का USB केबल। ज़्यादा लंबा नहीं है लेकिन बढ़िया क्वालिटी का। तो इनको इसके अंदर ही रखते हैं क्योंकि सील पैक रहते हैं, तो रस्टिंग का कोई चांस, मतलब जो मॉइस्चर आता है उसका कोई चांस नहीं आता। तो ये था DJI माइक मिनी, और इसका अभी माइक मिनी 2 वेरिएंट आ गया जो कि इससे करीब 1,500 से 2,000 महंगा है। उसमें क्या है चीज़ें थोड़ी सी इम्प्रूव हुई हैं और आप उसका कलर, माइक का कलर भी चेंज कर सकते हो। बाकी वो जेनजी टाइप का है और ये बाकी क्लासिक टाइप का है। आप यही खरीदना मेरे हिसाब से, मोटो ब्लॉगिंग के लिए यही बेटर होगा और नॉर्मल वर्क के लिए भी यही बेटर है। बाकी आपके पॉकेट में अगर 1,500 ज़्यादा है तो आप वो खरीद सकते हो, कि इसका जो लिंक रहेगा वो रहेगा डिस्क्रिप्शन में। लेकिन एक बात है जो कि आपको जानना ज़रूरी है, अमेज़ॉन से अगर ख़रीदोगे तो इसका वारंटी मिलेगा या नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो कोशिश करना कि आप शॉप से ख़रीदो, तो वहाँ पे जाके आप रिप्लेसमेंट ले सकते हो। लेकिन अमेज़ॉन की गारंटी मैं नहीं लेने वाला। बाकी लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शन में, तो ख़रीदना है तो ख़रीद सकते हो। तब तक के लिए बाय।